हेलो गाइस, वेलकम टू माय अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, आप सभी ने एटीएम का यूज़ तो जरूर किया होगा गाइस, लेकिन क्या आप सभी को पता है जब आप एटीएम से पैसे निकालते हो तो उसमें से जो पैसे निकलने की आवाज़ आती है वो रियलिटी में पैसों की आवाज़ नहीं होती गाइस। वो एक स्पीकर द्वारा साउंड लगाया जाता है जिससे आप संतुष्ट हो सको कि आपके पैसे बाहर निकल रहे हैं। और गाइस, आप सभी को एटीएम की फुल फॉर्म पता हो तो कमेंट करके जरूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमसे जुड़े।